देख लीजिए गाड़ी। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल विश्रू ब्लॉग्स। तो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो आज का जो वीडियो है, वीडियो को पूरा देखना। अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय बाय। आज मैं जाऊंगा यामाहा के शोरूम पे। मेरा भैया का बाइक है, उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो वो बाइक लेके मैं जाऊंगा। जाके दिखाऊंगा क्या प्रॉब्लम है। तो मैं आपको मिलता हूँ बाइक पे। तो गाइस चलो चलते हैं। ये है मेरा भैया का बाइक। बस चलो चलते हैं। तो अब बाइक में आ रहा है कुछ प्रॉब्लम। आप शायद देख पा रहे होंगे यहाँ पर ये जो लाइट जल रहा है। हम जाएंगे रास्ते से। दोस्तों बताना उसका वीडियो कैसा लगा, ठीक है? हम लोग अभी जा रहे हैं कुरियानी इसका सर्विस सेंटर में, यामाहा के। इसमें आ गया है कुछ प्रॉब्लम और मेरा भैया अभी नहीं है, हो गया है काम पे, तो आज ही ले जाना था। तो मैंने उसे बोला चलो मैं ही ले जाता हूँ, मेरा एक वीडियो भी बन जाएगा, बढ़िया होगा। हमारा यहाँ का रास्ता बुरा से भी बुरा है, बहुत बुरा। क्या पता है तुम लोगों को, जो यहाँ के है उनको पता है। और मेरे पास मतलब मेरे पास नहीं, मेरे चैनल में जो भी कंटेंट आएगा रॉ आएगा, कोई फेसबुक कुछ नहीं आएगा। जो है वही दिखाऊंगा। पुलिस वाले पकड़ ले पकड़ ले पकड़ ले पकड़ ले पकड़ ले। नहीं पकड़ा, पुलिस ने नहीं पकड़ा मुझे। आज क्यों नहीं पकड़ा? आने के टाइम पे भी यहाँ से आऊंगा। अगर पकड़ लेते हैं तो अच्छा सा एक थंबनेल मिल जाएगा। चूतियों की तरह चल रहा है वो सड़क। तो दोस्तों आप वीडियो का मजा लीजिए, मैं आपसे कुछ देर बाद मिलता हूँ। यहाँ पर एक छोटा सा
नन्हा सा प्यारा सा मैं सॉन्ग लगा दूंगा, तो आप देखते रहिए। एक मोटो ब्लॉगर के लिए अच्छा बात क्या हो सकता है? अच्छा बात ये हो सकता है कि उसके सामने कुछ ऐसा घटना घटे जिससे एक बढ़िया फुटेज आए, जिससे कि बढ़िया गाइस, हमारे भाई को सपोर्ट करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छा लगे तो। यहाँ पर एक ब्रिज भी हो रहा, ब्रिज से जाएगा गाड़ी, सब ब्रिज से जाएगा। हो जाता है, इसका भी इलाज करना है। रास्ते में सीटीओ की कमी नहीं है। पीछे मेरा भाई बैठा हुआ है, मतलब मेरे बड़े भैया नहीं, मेरा छोटा भैया। छोटा भैया मतलब छोटा भाई, वो पीछे बैठ के डर रहा है। एक छोटा सा मजा आया। मेरा छोटा भाई तो पीछे बैठ के कांप रहा है। नहीं, धीरे चलाना अच्छा है।
गाइस हम लोग आ चुके सर्विस सेंटर में। तो सर्विस सेंटर से कुछ देर में निकल के आपसे मिलते हैं। बाय बाय। तो देख लीजिए गाड़ी, चलिए चलते हैं। क्या ना हाँ ओट तो दोस्तों चलो चलते हैं घर। बहुत टायर्ड हो चुके हैं हम लोग, मैं और मेरा भाई। अंदर घुसे थे लगभग 10 बजे, निकले 1 बजे। 3 घंटा वेट किया, उसके बाद हुआ। चलो, अरे गाड़ी आ गया। यहाँ पर नहीं चला सकता जोर से, अगर किसी को ठोक दिया तो वो मुझे ठोक देगा। चलिए ट्राई करते हैं। देखो चूतिया, देखो चूतिया कितने प्रकार का होता है। ये था 1 नंबर का चूतिया। अभी गाने में घुसा देता बाइक तो समझ में आता है इनको, मतलब इनको नहीं। बहुत गर्मी है यार, शरीर बिल्कुल जल रहा है धूप से। बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी। बाइक का कान इतना अच्छा है ना, क्या बताओ। थोड़ा सा ही कुछ थ्रॉटल दो, एकदम से भागने लगता है ये। ओ मैं बताना ही भूल गया पहले, ये मेरा भैया का बाइक है, उनका R15 HMC। उन्होंने कोई नाम नहीं रखा इसका। आप लोगों को अगर कोई अच्छा सा नाम देना चाहते हो, आप लोग कोई अच्छा सा नाम देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइए, हम वही नाम दे देंगे इसका।
गाइस आ चुके हैं हम घर की तरफ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में। टाटा।